रहमान रहीम इस्लाम में नमाज को बहुत बल्द मकाम हासिल है ये ना सिर्फ अल्लाह के साथ तैलुकयम करने का जरिया है बल्कि हमारी जिंदगी में बेशुमार फायदे और बरकते भी लाती है आज हम बात करेंगे कि नमाज क्यों अहम है और उसके क्या फायदे हैं नमाज की अहमियत नमाज देने इस्लाम का दूसरा रुकन है और कुरान में मुताद जगह इसकी ताक़द की गई है अल्लाह ती ने कुरान में फरमाया और नमाज कायम करो बेशक नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है पैतालीस ये आयत हमें बताती है कि नमाज न सिर्फ एक इबादत है बल्कि ये हमें बुराइयों और गुनाहों से बचाने का एक जरिया भी है नमाज के जरिए बंदा अपने रब के सामने झुकता है उसकी बड़ाई बयान करता है और अपने गुनाहों की माफी मांगता है ये वो वक्त है जब इंसान अल्लाह के करीब होता है और रूहानी सुकून महसूस करता है नमाज के रूहानी फवाद्लाह से तालिक मजबूत होता है नमाज हमें याद दिलाती है कि हम अल्लाह के बंदे हैं और हर वक्त अल्लाह की मदद के महताज हैं। ये हमें शुक्रगुजारी और आजजी सिखाती है टू रूहानी सुकून का जरिया आज के दूर में जब हर तरफ बेसुकूनी है नमाज हमें जहनी सुकून और इतमान देती है अल्लाह के सामने झुकना हमारी रूह को सुकून बख्शता है और हमें परेशानियों से दूर करता है फ्री माफी का जरिया नमाज के दौरान हम अपने गुनाहों की मुआफी मांग सकते हैं और अल्लाह से हदायत की दुआ कर सकते हैं नमाज के जिसमानी फवायद वो सेहतमंद जिंदगी नमाज के दौरान जस्मानी हरकत जैसे क्याम रको और सजदा हमारी सेहत के लिए फायदा है ये जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को हरकत देती है खून की गर्दश को बेहतर करती है और जिसमानी थिकन को कम करती है, तनाव, में कमी नमाज एक तरीका है। जहनी तनाव को कम करने का। जब हम अल्लाह के सामने झुकते हैं तो हमारा दिल हल्का महसूस करता है और हमें उम्मीद की करण नजर आती है नमाज के समाजी फवायद बरादरी को जोड़ती है नमाज खास तौर पर जमात के साथ मुसलमानों के दरमियान इतिहाद और भाईचारे को फरोग देती है मस्जिद में इकट्ठा होना और एक साथ नमाज अदा करना हमें एक अम्त होने का एहसास दिलाता है। अखलाकियात में बेहतरी नमाज़ एक मुसलमान को अच्छे इखलाक और इमाल की तरफ रागिब करती है जो शख्स नमाज पढ़ता है वो बुरे कामों से बचने की कोशिश करता है क्योंकि वो जानता है कि अल्लाह हर वक्त देख रहा है, है। नमाज छोड़ने के नुकसान जो लोग नमाज नहीं पढ़ते वो अपनी जिंदगी में सुकून और बरकत से महरूम रहते हैं नमाज छोड़ने वाले लोग अक्सर दबाव और रूहानी खला महसूस करते हैं अख्तिताम नमाज न सिर्फ एक फर्ज इबादत है बल्कि ये हमारी जिंदगी का लाजमी हिस्सा भी है ये अल्लाह से ताल्लुक जोड़ने गुनाहों से बचने और सुकून हासिल करने का जरिया है आए हम सब मिलकर नमाज को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाए और जन्नत के रास्ते पर चले और वो कामयाब हो गए जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं